रामभद्राय रामचंद्राय वेधसे रघुनाथाय नाथाय सीताया पतये नमः। तो देखिए आज जब परमपिता परमात्मा के दर्शन करने जयंत आया और जयंत ने जब मेरे परमात्मा से राघवेंद्र सरकार को मां जानकी का श्रृंगार करते देखा, सोचने लगा ये कैसे राम, ये कैसा ब्रह्म है, ये ब्रह्म नहीं हो सकता। अरे ब्रह्म को कभी मोह नहीं होता, ब्रह्म को कभी माया नहीं व्याप सकती। ये तो अकेले में बैठ के जानकी का श्रृंगार कर रहे हैं, ये कैसे भगवान है। मैं परीक्षा लेकर के देखूंगा। देखिए कसौटी साफ कहती है कि सोना है कि लोहा है। तुलसीदास जी लिखते हैं कि आज मैं मूर्ख हूं, परमपिता परमात्मा की कसौटी लेने लगा, परीक्षा लेने लगा और जयंत ने एक कौवे का रूप बना करके जहां मेरे राम मां जानकी बैठी थी पास में गया, सीता चरण चोंच हाथी भागा, पास में गया, मां जानकी के चरण में बड़े जोर से चोंच मारी और उड़कर भाग गया। मेरे राम जी ने देखा एक कौवे ने आकर के जानकी के चरण में चोंच मारी, चरण से रक्त बहने लगा। देखिए हर और जाने अंतर्यामी वो परमात्मा सब जानता है। राम जी ने विचार किया, प्रभु ने देखा कि जानकी की मां जानकी के चरण से रक्त बहने लगा, विचार करके समझ लिया अरे ये परीक्षा लेने आए हैं। तब तो प्रेरित मंत्र ब्रह्म सरधावा, मेरे राम जी ने तुरंत एक तिनके को उठाया, ब्रह्म मंत्र से अभिमंत्रित किया और कौवे के पीछे छोड़ा, जयंत के पीछे छोड़ा। अब तो वो कौवा भागता भागता आकाश मार्ग में उड़ रहा है, पीछे पीछे परमात्मा श्री राम का ब्रह्म सर ब्रह्म मंत्र से अभिमंत्रित किया हुआ वो तिनका पीछे पीछे। अब तो आगे आगे कौवा, पीछे पीछे राम जी का बाण। प्रेरित मंत्र ब्रह्म सरधावा चला भाजे बाबा यत्र भाजे बाबा प्रेरित मंत्र प्रेरित मंत्र मंत्र ब्रह्म सरधावा, प्रेरित मंत्र ब्रह्म सरधावा। अब तो देखिए आगे आगे कौवा भाग रहा है, पीछे पीछे राम जी का बाण। देखिए अब तो जयंत को लगा, कौवे को लगा कि ये बाण मेरा पीछा कर रहा है। और देखिए कौवा और राम जी के बाण में केवल 4 अंगुल की दूरी है और कौवा आगे पीछे बाण, कौवा आगे पीछे बाण। अब तो भागते भागते ब्रह्मलोक को गया। ब्रह्मा जी ने कहा भाई हमसे मत कहो,
शिवलोक को गया, बोले हमसे मत कहो। देवलोक को गया, हमसे मत कहो। अब तो सभी 14 लोकों में 14 भवनों में भागता फिरे। कौआ आगे आगे भाग रहा है, आगे आगे कौआ, पीछे पीछे राम जी का बाण। और अब तो जयंत को विश्वास हो गया कि अरे ये कोई साधारण पुरुष नहीं, ये परम पिता परमात्मा है। कौआ भागते भागते इंद्रलोक, ब्रह्मधाम, शिवधाम, परंतु किसी ने आश्रय नहीं दिया, किसी ने सहायता नहीं दी। परंतु और जब वो जयंत को विश्वास हो गया कि राम कोई और नहीं, राम सुपरमा तमा भवानी, राम सुपरमा, राम सुपरमा तमा भवानी, राम तो परमात्मा भवानी। जब नारद को विश्वास हो, जब जयंत को विश्वास हो गया कि राम कोई साधारण पुरुष नहीं, वो जगदाधार है, जगत पिता है, मुझसे अपराध हो गया, गलती हो गई। देखिए मनी मन प्रार्थना करने लगा, हे परमपिता, हे राम, मेरे अपराध को क्षमा करो, मैं कहां जाऊं। देखिए राम जी बड़े कृपालु हैं, नारद जी को प्रेरित किया। नारद देखा बिगड़ जयंता, लाग दया को मल चित संता, लाग दया को मल चित संता। अरे जब नारद जी ने श्री हरि के प्रेरणा से जब जयंत को देखा, अरे जयंत इतनी जल्दी जल्दी भाग के कहां से आ रहे हो, कहां जा रहे हो, क्या बात है। नारद ने सारी बात कही। तब नारद जी को दया आई, अरे जयंत, नारद जी ने कहा, जयंत तुम्हें दुख कहां से मिला, ये कष्ट कहां से मिला। देखिए एक अद्भुत संकेत है, जीवन में यदि हमें दुख मिले, कष्ट मिले, तो दुख दूर करने वाले को याद करो, और जीवन में यदि सुख मिले तो सुख देने वाले को याद करो। नारद ने कहा, हे जयंत तुम्हें दुख कहां से मिला। बोले राम जी से, तो उन्हीं की शरण में जाओ। हे नारद, हे जयंत, यदि राम के शरण में जाओगे तो दुख दूर होगा। क्यों? आरामा कल्प वृक्षाणामा सारामा। अरे जिनके नाम लेने में ही सारे संसार को विश्राम मिलता हो, क्या उनकी शरण में जाने पर आराम नहीं मिलेगा, सुख नहीं मिलेगा, चैन नहीं मिलेगा? नारद देखा, हे जयंत अपने विकलता को छोड़ो, चिंता को छोड़ो, श्री हरि श्री राम राघवेंद्र सरकार की चरणों में जाओ। देखिए तब तो वो जयंत आर्तनाद करता हुआ आंखों में अश्रु भर के परमात्मा श्री राम के चरणों में जाकर के बैठ गया। हे दयालु, हे दीनबंधु, हे परमपिता, हे परमात्मा, मेरे अपराध को क्षमा करना। मैं आपको पहचान नहीं सका,
हे दयालु, जब बड़े बड़े ब्रह्मादिक, बड़े बड़े देवता आपकी माया को, आपको नहीं जान पाते, तो मैं अज्ञानी कैसे जान पाऊं? तब तो मेरे परमात्मा श्री राम ने उस कौवे की एक आंख फोड़ करके उसे छोड़ दिया। उस कौवे की एक आंख को फोड़ करके अभयदान दे दिया। देखिए, ध्यान देना, परमात्मा श्री राम ने उस कौवे की एक आंख फोड़ी। एक आंख को क्यों फोड़ा और आंख को ही क्यों फोड़ा? कोई और दंड क्यों नहीं दिया? ध्यान देना। अच्छा, जब पहले बताओ, हमारे यहां कितनी आंखें हैं? 2 आंखें, सभी को पता है। अच्छा, एक बात बताओ, एक आंख से कितने किलोमीटर देखते हो? एक आंख से कितनी दूरी पर दिखाई देता है? और दोनों से? देखिए, विचार करना, भगवान ने हमें 2 आंख दी, 2 ही क्यों दी? 3 दे देते, 4 दे देते, 1 ही दे देते। ऐसा तो नहीं है कि एक आंख से 1 किलोमीटर और 2 आंख से 2 किलोमीटर दिखता हो। क्यों भाई? ऐसा भी नहीं है कि एक आंख आगे और एक आंख पीछे देखती हो। क्यों भाई? कहां देखती हैं? बोली जय श्री। तो भगवान ने 2 आंख क्यों दी? देखिए, ध्यान देना, एक आंख है ज्ञान की और एक आंख है वैराग्य की। और 2 का अर्थ है क्या? सम। देखिए, 2 की संख्या संकेत करती है कि संसार में रहो तो सम रहो, बराबर रहो, जैसे भी देखो समभाव से देखो, बुरे भाव से नहीं। ऐसा नहीं कि एक को अलग भाव से, एक को अलग भाव से। संसार को समभाव से देखो, जैसे देखो समभाव से देखो। तो परमात्मा ने कहा, हे जयंत, एक आंख अनुराग की, एक आंख वैराग की। तुझे अनुराग तो था मेरे प्रति, परंतु तुझे वैराग नहीं हो पाया। तो परमात्मा ने जयंत की एक आंख छोड़ दी। और देखिए, यहां पर एक और अद्भुत संकेत छुपा है। आज बाबा तुलसीदास जी ने इंद्रपुत्र जयंत को कौवे की उपाधि दी। ध्यान देना, बोली जय श्री। बोली जय श्री। आज बाबा गोस्वामी तुलसीदास जी ने जयंत को कौवे की उपाधि दी। बोले कौवा की उपाधि क्यों दी? देखिए, कौवे में 2 गुण होते हैं, कौवे में 2 विशेषताएं। ध्यान देना, 22 पक्षी चतुर अति, अधिकारी ग्रह के, सगुन बतावत शुभ अशुभ, रंजत परख ना फेर। देखिए, कौवे में ये विशिष्ट गुण है कि 22 पक्षी चतुर अति, 22 ने कौवा, ये अति चतुर पक्षी है। और कौवा परीक्षा लेने में पारखी है। देखिए, कौआ का, कौए के ऊपर एक बहुत बड़ा ग्रंथ भी मनीषियों ने लिखा, शकुन शास्त्र जिसे बोलते हैं, कौआ तंत्र जिसे बोलते हैं। 22 पक्षी चतुरति, ये बड़ा चतुर है।
ये शकुन अपशकुन की परीक्षा करके तुरंत हमें संकेत भी करता है। कहते हैं ना कि उठो धना मंगरे पे बोल रहे हो कौआ, लगत मेरे मायके से आए गो बेलौआ। क्यों भाई? बुंदेलखंडी गीत है। कौआ यदि सवेरे सवेरे मुंडेर पे आके बोले, हम कहते आज तो कोई मेहमान आएगा, और उस दिन जरूर मेहमान आता है। क्यों भाई? आता है कि नहीं? बोले जय श्री, तो कौआ बिल्कुल सत्य बोलता है। वाणी भले ही कर्कश है। अब देखिए, बाबा गोस्वामी ने जयंत को कौआ दो कारण से बनाया। दूसरा, पहला तो वो चतुर है, और दूसरा ओ तम तन धर नीच के कर्म करे जो को, तो न लहे इस जगत में हंसी करे सब लोग। देखिए, उत्तम तन धर नीच के कौए को खोटी योनि में माना गया है। कहा ना, सर्प, कौआ, बिल्ली, ये खोटी योनि है। और जो देखिए, जो तन से सुंदर है, सुंदर वस्त्र भी है, लेकिन मन से नीच है, विचारों से नीच है। उत्तम तन धर नीच के कर्म करे जो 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 कोई, जो सुंदर शरीर पाकर नीच कर्म करे, जिसकी भावना खराब हो, जिसके विचार खराब हो, वो तो कौए से भी बदतर है। तो न लहे यश जगत में, उसे कभी यश जगत में यश नहीं मिलेगा। कौए की भांति दुत्कारा ही जाएगा। देखिए, बोली जय श्री, ध्यान देना, पत्थर में भगवान है, यह समझाने में धर्म सफल रहा। पत्थर में भगवान है, यह समझाने में धर्म सफल रहा, पर इंसान में इंसान है, यह समझने में इंसान असफल रहा। देखो, ये तो उस समय की बात है, मगर आज तो भाई लोगों को पता नहीं क्या हो गया। आज तो भौतिक युग चल रहा है, आधुनिक युग चल रहा है, कलयुग। आज के लोग कैसे हो गए? आज तो मानव ने अपनी परंपरा ही खो दी, अपनी संस्कृति, अपनी रीति, अपने विचार, अपने संस्कार सब खो दिए। कुछ ने खो दी और कुछ धीरे धीरे खोते जा रहे हैं। पर एक बात कहें, ध्यान देना, अभाव हो यदि अनाज का, अभाव हो यदि अनाज का, तो मानव मरता है, और अभाव हो यदि संस्कारों का, तो मानवता मरती है। इसलिए अपने संस्कारों को न खोएं। देखिए, हमने भारत में जन्म लिया, और शास्त्रों ने कहा है धन्यो ही भारतो देशः, धन्यो ही अस्माकं परंपरा। लेकिन आज कहां गई वो संस्कृति, कहां गया वो धर्म, कहां गया वो ईमान? आज क्या हो गया लोगों को? अरे, जिस भारत में लोग, आज कहां गई वो मर्यादाएं, कहां गई वो संस्कृति, कहां गया वो ज्ञान, कहां गया वो वैराग? लगता है कि सबके सब कौए बने घूम रहे हैं, सबके सब कौए बने घूम रहे हैं। किसी ने कहा एक ही उल्लू काफी है, एक ही उल्लू काफी है बर्बाद गुलिस्तां करने को। यहां हर साख पे उल्लू बैठा है, आबाद गुलिस्तां क्या होगा? क्यों भाई? कहां गई वो संस्कृति, कहां गए वो विचार?
देखिए, बोलिए जय श्री। वो संस्कृति कहां चली गई, वो विचार कहां चले गए, वो मानवता कहां गई? हम मानव हैं, वो मानव ही बने रहे तो अच्छा है। हम इंसान हैं, इंसान ही बने रहे तो अच्छा है। मानव हैवान ना बने। वो संस्कार कहां गए, वो समय कहां गया? क्या यही थे भारत के संस्कार? क्या यही थी भारत की संस्कृति? झूठ, कपट, चोरी, बेईमानी, मांस, मदिरा खाना। देखिए, भारत के संस्कार नहीं है, ये भारतीय लोगों का धर्म नहीं है। अरे देखिए, हम लोगों की एक ही पत्नी है। बोली जय श्री। देखिए, भगवान गणेश की दो पत्नियां हैं, एक रिद्धि और एक सिद्धि, और हमारी एक पत्नी है, वो भी जिद्दी। क्यों भाई? भगवान गणेश की दो पत्नियां हैं, एक रिद्धि और एक सिद्धि, और मेरे भाई लोगों की एक पत्नी है, वो भी जिद्दी। देखिए आज क्या हो गया लोगों को, कहां गई वो संस्कारिता? ध्यान देना, कोई धर्म के नाम पर लड़ता है, कोई धन के लिए लड़ता है, कोई परिवार के लिए लड़ता है, कोई वैभव जमीन के लिए लड़ता है। परंतु देखिए, सिर्फ पति पत्नी बेचारे ऐसे हैं कि जो वो सिर्फ पति पत्नी बेचारे ऐसे हैं जो बेवजह बिना बात पर लड़ते हैं।